हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अ न्यू मिनी वीडियो। तो ये आज सुबह का ही पिक्चर है। आप देख ही पा रहे होंगे 1 घंटा बारिश होने से हमारे टाउन का क्या हालत है। इतना ज़्यादा पानी जम गया था कि घुटने तक आ गई थी पानी, और इतना ज़्यादा ट्रैफिक जाम था कि हमें ऑफिस पहुंचने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई। और सिर्फ हमें नहीं, जो जो काम के लिए निकले थे सब बीच रास्ते अटक गए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही पानी हो गया था। 1 घंटा बारिश होने से ये हुआ है, तो पूरा दिन बारिश होने से क्या होगा आप समझ ही सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक न्यू मिनी ब्लॉग के लिए। तब तक के लिए टाटा।